अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है व्यूअर। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। व्यूअर आज हमारे पास मौसम काफ़ी अच्छा है, बादल बने हुए हैं और ठंडी ठंडी हवा चल रही है। व्यूअर ये मेरी बकरियों की जगह है। तो व्यूअर अभी मैंने बकरियों को अंदर बिठा हुआ क्योंकि बाहर धूप थी, तो इसलिए ये थोड़ी डाल दिया व्यूअर। अब घास लेके आना है, इसमें घास मिक्स करना है। घास मैंने डाल दिया तो इसे मिक्स करते हैं। मिक्स करने के बाद बकरियों को बाहर बांधेंगे। इसको भी मिक्स कर देते हैं। हाँ तो यार घास मैंने मिक्स कर दिया है, तो अब बकरियों को बाहर बांधते हैं। और ये मेरी बकरी है नहीं, ये इसकी बेटी है, इस बकरी की, ठीक है। ये देख घास मैंने डाल दिया। ये देखें बकरियाँ खा रही हैं। और मेरे हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट में लाजमी बताएं कि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगती है कि नहीं।